तो गाइस हम आज देखने वाले हैं पेड़ कैसे काटे और उसको कैसे बेचना है। तो उसके लिए हमको ये मशीन लेनी पड़ेगी। ये मैंने पहले से ले रखी है। और ये भी लेना पड़ेगा। आप चाहें तो इनमें ऑप्शनल है, मैं आपको भी बता दूंगा। और ये लेना पड़ेगा। दो सिस्टम है, अभी आपको बता दूंगा वीडियो में। ये यहाँ से लेनी पड़ेगी, ये भी लेना पड़ेगा। इसके लिए इन दोनों के लिए लेना पड़ेगा। ये तो हमारे पास ऑलरेडी है रखा हुआ वहाँ पर। इसके लिए हमको एक ट्रक भी लेना पड़ेगा। आप चाहें तो डॉली टूल का भी यूज़ कर सकते हैं, हमने पिछली वीडियो में बताया था। हम ये वाला ले लेते हैं, कलर चॉइस हम ब्लैक ही ले लेते हैं। इसको रख लेते हैं वहाँ पर। पेड़ काटना कैसे है मैं आपको बता दूं। कुछ इस तरह से मशीन ले जानी पड़ेगी पेड़ के पास। उसके बाद ये एरो आएगा, इस पर क्लिक करना है। खुद ही से काट देगी। अभी हम इसका यूज़ देखने वाले हैं। इसका यूज़ ये है कि इसको यहाँ पर लाके खड़ा कर दो तो वो खुद से उठा लेगी। अभी भरी हुई है तो इसलिए हम उसको खाली करा के फिर बता देते हैं आपको। सबसे ज़्यादा मनी ये दे रही है, ये वहाँ चली जाएगी। ट्रक आ चुका होगा, तब तक हम देखते हैं। ये खड़ा है हमारा ट्रक, इसको ऐसे खड़े करना है और फिर हमको चलाना पड़ेगा ट्रैक्टर को। इसको तो अभी हम रख देते हैं, फिर हम आपको बताते हैं। हमको इसका यूज़ करना होगा, इससे ही नीचे जाएगा और यहाँ से फंस जाएगा। उसके बाद हमको ऊपर करना होगा। ऊपर करने के बाद उसको ट्रक के पास ले जाएंगे तो खुद ही से उसके अंदर चला जाएगा। अभी तो ये जा ही रही है, तब तक हम और लोड कर लेते हैं।
थोड़ा वीडियो को स्किप कर लीजिए। इसको ऐसे ले जाकर खड़ा कर देना है। उसके बाद वो खुद ही से उठा करके डाल लेगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस। फिर नई वीडियो में मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट गेम के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।